गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आई एम टीचिंग पार्ट सेकंड ऑफ चैप्टर द आशेस दैट मेड ट्रीज ब्लूम। नॉट लॉन्ग आफ्टर दैट द गुड ओल्ड मैन डीम्ड अगेन एंड स्पिरिट ऑफ द डॉग स्पोक हिम टेलिंग हिम हाउ द बिग डू पीपल हैड बर्नड द विल मेड फ्रॉम द पाइन ट्री। अधिक लंबे समय तक नहीं, अच्छे व्यक्ति को सपने में उसके कुत्ते की आत्मा फिर से दिखाई दी और बोली, कहा कि दुष्ट व्यक्ति ने उसको मिल को जला दिया है जिसमें पाइन ट्री था, और उसकी टेक दी आशे, उसकी जो राख है मिल की चक्की की, वो उठा कर ले आओ स्प्रिंग ऑफ विदर्ड ट्रीज और उस पर सूखे पेड़ पर फैला डाल दो। एंड दे विल ब्लूम अगेन, और वो फिर से हरे भरे हो जाएंगे, सेड द डॉग स्पिरिट, कुत्ते की आत्मा ने कहा। द ओल्ड मैन अवोक एंड वेंट एट वंस टू हिज बिग नेबर्स हाउस, और आप बुढ़ा आदमी जल्दी जगा और उस दुष्ट पड़ोस के घर पर गया। वेयर ही फाउंड द मिजरेबल ओल्ड पेयर सिटिंग एट द एज ऑफ देयर स्क्वायर फायर प्लेस, जो आग के घेरे के पास में दोनों दुष्ट व्यक्ति बैठे हुए थे किनारे पर, इन द मिडल ऑफ द फ्लोर, फर्श के बीचों बीच में, स्मोकिंग एंड स्पाइनिंग, धूम्रपान कर रहे थे और स्पिनिंग बन रहे थे। फ्रॉम टाइम टू टाइम दे वार्न्ड देयर हैंड्स एंड फीट्स, वे समय समय पर अपने हाथ पैरों को सावधान कर रहे थे विद द ब्रेस फ्रॉम सम बिट्स ऑफ मिल्स, मिल के जो टुकड़े बचे हुए थे उनको, वाइल बिहाइंड देम ले ए पाइल ऑफ ब्रोकन पीसेज, उसके जो है ढेर बड़ा हुआ था टुकड़ों का। द गुड ओल्ड मैन हम्बली आस्क्ड फॉर द आशेस, वह अच्छे व्यक्ति ने उसे नम्रता से उसकी राख को देने के लिए कहा। दो द कोवेटस कपल टर्नड अप देयर नोज एट हिम, हालांकि उसने अपनी नाक से कोड़ी, लालची व्यक्ति ने छोड़े ने उसके सामने उसको गाली भी दी, स्कोल्डेड हिम एज इफ देयर वाज अ चीफ, जैसे कि वो चोर हो। दे लेट देम हिम फिल हिज बास्केट विद द आशेस, उसने उसकी टोकरी को राख से भरने के लिए जाने दिया। ऑन कमिंग होम द ओल्ड मैन टुक हिज वाइफ इन टू द गार्डन, अपनी पत्नी को घर पर आकर बुढ़ा आदमी बगीचे में ले गया। इन वेटिंग विंटर देयर फेवरेट चेरी ट्रीज वाज देयर, वहाँ पर उसके चेरी के वृक्ष जो थे वो खाली पड़े थे, नंगे पड़े थे। ही स्प्रिंकल्ड पिंच ऑफ आशेज ऑन इट, उसने उसमें राख डाल दी, फैला दी। एंड लो इट इज स्प्राउटेड ब्लॉसम, और ये खिल गया अंटिल हरा भरा हो गया, अंटिल इट बिकेम द क्लाउड ऑफ पिंक बलून्स विच परफ्यूम्ड द एयर, उसकी सुगंध चारों ओर हवा में फैल गई। द न्यूज़ ऑफ दिस फील्ड द विलेज एंड एवरी वन रेन आउट टू सी द वंडर, इस समाचार को सुनकर गांव के सभी लोग दौड़े दौड़े उसे देखने के लिए आए। कोविड कपिल ऑल्सो हर्ड द स्टोरी, लालची दंपत्ति को ने भी यह कहानी सुनी। एंड गैदरिंग अप द रिमेनिंग आशेज ऑफ द, और बची हुई राख को इकट्ठा किया। कैप डैम टू बेक विदर ट्रीज ब्लूम, और जो सूखे पेड़ थे उनको हरा भरा करने के लिए उन्होंने उस पर राख डाली। दी काइंड ओल्ड मैन हेयरिंग दिस कोल्ड लॉर्ड दी डैमो वाज टू पास अलोंग दी हाई रोड नियर दी विलेज सेट आउट टू सी टेकिंग बास्केट ऑफ आशेस, बकेटों को लेकर के वहाँ पर पहुँचे। एज ट्रेन अप्रोच दी क्लाइम्ब अप इन टू एन ओल्ड विदर्ड चेरी ट्री, हरा भरा पेड़ हो गया उसका, स्टूड बाई वे साइड, जो रास्ते में खड़ा हो गया। नाउ दी सब लेज ऑफ डायमोस, इट वॉज द कस्टम वेन देयर लॉर्ड पास बाई
फॉर ऑल द लोअर पीपल टू शट अप देयर हाई विंडोज। लोगों ने अपनी खिड़कियों को बंद कर लिया ऊँची ऊँची। वो लोयल जो थे, जब कोई राजशाही व्यक्ति वहाँ से निकलता है तो इस तरह से ये रिवाज था। दे इवन पेस्टेड देम फास्ट विद स्लिप ऑफ पेपर सो एज नॉट टू कमिट इंटरप्रिटेंस इम्पर्टिनेंस, इससे कि वो अनुपयुक्त ना हो ऑफ लुकिंग डाउन, देखने में लॉर्डशिप। All the people along the road would fall upon their hands, knees, remain prostrate until the procession passed। जब तक त्यौहार हुआ सारे लोग सड़क के खारे जो खड़े थे अपने घुटने और हाथ जोड़े हुए खड़े रहे, सीधे खड़े रहे हैं जब तक कि त्यौहार चलता। The train drew near, गाड़ी ट्रेन आगे बढ़ी, पास से निकली और कंपोटेंट मैन मार्च हर्ड क्राइंग आउट पीपल बाई द वे। सडनली द लैडर वैन कॉट स्लाइट एज्ड मैन अप द ट्री एंड ही वॉज अबाउट टू कॉल आउट टू हिम एन एंग्री टोन। वह उसे एक क्रूर आवाज में पुलाने को था, बट सीइंग दी वाज सच एन ओल्ड फेलो ही प्रिटेंडेड नॉट टू नोटिस हिम। उसने बहाना किया कि उसने उसे देखा नहीं, पास्ट बाई जो उसके पास से गुजरा। सो वेन द डेमोस प्लेन क्यू ड्रू नियर, इसलिए जो डेम्यूज की रोया गाड़ी थी वो उससे पास से गुजरी। द ओल्ड मैन टेकिंग द पिंच ऑफ आशेस फ्रॉम हिज बास्केट, ओल्ड मैन ने थोड़ी सी आँख निकाली उसमें से, स्कैटर्ड इट ओवर द ट्री और पेड़ के ऊपर फैला बिखेर दिया। इन ए मोमेंट इट बर्स्ट इनटू ब्लॉसम, एक क्षण में वह खिल गया, हरा भरा हो गया। द डिलाइटेड ड्राइवर ऑर्डर द ट्रेन टू बी स्टॉप्ड एंड गो आउट टू सी द वंडर, उसने गाड़ी रोकने को कहा और उस वंडर को देखने के लिए देखने लगा। कॉलिंग द ओल्ड मैन टू हिम ही थैंक्ड हिम एंड ऑर्डर, ओल्ड मैन बुलाकर उसने धन्यवाद दिया। प्रेजेंट्स ऑफ रोप्स स्पॉन्ज केक फैंस एंड अदर रिवार्ड्स टू बी गिवन, ये सारे रिवार्ड उनको दिए गए। ही इवन इन्वाइटेड हिम हिज कासल, उसने उसको अपने यहाँ पर निमंत्रित भी किया। सो द ओल्ड मैन बेंट ग्लीनफुली, इसलिए बुढ़ा आदमी प्रसन्न हुआ। टू शेयर हिज जॉय विद हिज डियर ओल्ड वाइफ, अपनी पत्नी की बुढ़ी पत्नी के साथ में इसको हिस्सा लेने के लिए सहभागिता करने। बट वेन द ग्रीडी नेवर हर्ड ऑफ इट, जब लेकिन लालची पड़ोसी ने इस बारे में सुना, ही टुक सम ऑफ मैजिक आसेस एंड वेंट ऑन द हाईवे, और वो हवाई हाईवे पर पहुंचा, उसने राख ली। देर ही वेटेड अंटिल द डैमेज ट्रेन केम, उसने इंतजार किया जब तक डैमेज की गाड़ी वहाँ आए। लॉन्ग स्टेड ऑफ क्लीइंग डाउन, झुका नहीं है लाइक द क्राउड, जो जैसे भीड़ झुक रही थी। ही क्लाइम्ड विदर्ड चेरी ट्री, बस विदर्ड ट्री को वहाँ करने के लिए वहाँ पर रुका, हरा भरा करने के लिए। When the demos himself was almost directly under him, जब पास में demos अपने आप उसके पास आया, he threw a handful of ashes over the tree, उसने मुट्ठी भर राख पेड़ों पर फेंक बिखेरी। which did not change a particle, जिसने कोई हिस्सा जो है बदला नहीं। he remained blue fine dust and those eyes of the demos एंड हिज वाइफ डेमोज, और उसकी पत्नी की नाक में धूल भर गई। स्नीजिंग चोकिंग, वो छींकते रहे चोक करते रहे। इट स्पॉइल्ड ऑल द पॉम्प ऑफ डिग्निटी ऑफ द प्रोसेसन, इससे त्यौहार की सारी डिग्निटी जो है ख़त्म हो गई। द मैन हूज बिजनेस इट वाज टू क्राई, जो आदमी जिसका व्यापारी चिल्लाना था, गेट आउट ऑन योर नीज, अपनी पानी घुटनों पर खड़े हो बैठ जाओ। सीज ही ओल्ड फूल बाय द कॉलर, और कॉलर पकड़ लिया। ड्रैग्ड हिम फ्रॉम द ट्री, और उसे पेड़ से खींच लिया इधर। एंड टम्बल्ड हिम एंड हिज आस बास्केट इनटू द डिच, और उसकी जो आँख राख थी वो खाई में फेंक दी।
बाय द रोड देन बीटिंग हिम उसको पिटा फिर एंड ही लेफ्ट फिर हिम फॉर डेड वो मरे के समान उसे छोड़ दिया तुम्हारा करके दस दी विक्ट ओल्ड मैन डाइड इन मेड नीचड़ में वो आदमी मर गया दुष्ट आदमी बट द काइंड फ्रेंड ऑफ द डॉग डवेल्ट इन पीस एंड प्लेंटी एंड द बोथ एंड हिज वाइफ ही एंड हिज वाइफ लिव्ड इन ए ग्रीन ओल्ड एज।